PVC एल्बो किधर है? 40 mm का। 40 mm PVC में चाहिए। हाँ। उस तरफ देखो, उस तरफ। छोटा वाला इतना ही। हाँ जाओ लो। ये है ना 40 का एल्बो। हाँ ये भी चाहिए। 45 है। 5। ठीक है ठीक है लीजिए। ओ भाऊ, ओ महादेव भाऊ, इकडे माझ्याकडे